ये रहा मीशोज फिंगर रिंग पार्ट 2। इसके पहले भी मैंने एक और एडी की रिंग मंगाई थी जो मैंने ऑलरेडी शॉर्ट्स बना दिया है, बट मैं फिर भी यहाँ पे अटैच कर दूंगी वो वीडियो। तो ये फिंगर रिंग मुझे दूसरे दिन रिसीव हुई। जो मीशो के पास एडी के कलेक्शंस आ रहे हैं रिंग्स के, वो मुझे बहुत ज्यादा अच्छी लग रही है। ये भी रिंग मुझे उतनी ही पसंद आई जितनी वो पहली वाली रिंग थी, बट पहली वाली मुझे काफी ज्यादा अच्छी लगी और इसकी क्वालिटी बिल्कुल अमेजिंग है। बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि ये नॉर्मल या मीशो से मंगाई हुई है। यकीन नहीं होता है कभी कभी कि ये मीशो के ही प्रोडक्ट्स हैं। इसका प्राइस था 260, बट ये मुझे पड़ी 257 में। और बाकी ये तो सुपर्ब है, बहुत परफेक्ट है ये। ऑल्सो गाइज, अगर ये आपको एक्सपेंसिव लग रहा है बट ये लेना वर्थ इट है क्योंकि रिंग बहुत प्यारी है।